तकदीर बनकर आए, बहुत आंसू गिरे, फिर जाके ये कला मैंने पाई। मेलोडीज मैंने आज सुबह नाश्ते में खाए, उसके साथ पियो कोडिन जैसे पानी तुला रागेल। म्हणून मी बोलत नाही काही, मेरी पब्लिक इधर फुटपाथ पे छाई। गाना गाए, बहुत गाना गाए, फिर जाके फड़ी चाय। तेरी शॉडी खुद मेरे पास आई, बोली बाबा मैं तेरे लिए गिफ्ट लाई। मैं बोला ए ताई ल्यून ल्यून माझ्या पेनाची संपली शाई। मैंने गुस्से में फेंक डाली थाली, क्योंकि मेरी थाली पूरी खाली, बाप ने दी मेरे को गाली। बोले तुझी कान मस्ती परत चालू झाली, मत कर इतनी येडी चाली। पकड़ी मैंने हिप हॉप की मछली, जब फेंकी मैंने शब्दों की जाली। रहम कर मेरे मालिक, बहुत जल्दी आएगी वो तारीख, फिर से वही बात जारी। वो देख उधर से शॉडी आ रही, मेरे को देखे जा रही। बाबा को देख तेरी पब्लिक भागी सारी। बोले बाबा करा सुबह सुबह न्यारी, मैं खाता चाय खारी। महफिल के रैम्स तेको अभी याद आ रही। बोले बाबा रैम करता बारी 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 जारी जारी। शी इज नॉट अ रियल नारी। सुन सुन मेरे भाई, तेरी शॉडी मैंने खाए, कर बात मेरे घर आए। फिर मेरे को मिली माही, रात के बजे 2:30, उसको ती फटी गाय, सुबह कॉल करी। बोले हाय बेबी थोड़ा हो जा शाय, बेबी चलो स्कोर करते डीबी। हर दम हो रही मेरे को बहुत बेटी, मेरे साथ मेरा भाई जीटी। म्यूजिक करा करके लगी मेरे को 4 केटी, वो आके मेरे साथ बैठी। उसकी माँ कॉल करी, बोली तेरे साथी है मेरी बेटी, और वो मेरे पास लेटी। आके दी मेरे को 5 पेटी, फेम फेंका जैसे मुझसे मैंने वाइन्स फेंकी। लेट्स चेक इट, आई हैड अ चिल, लेट्स मेक इट। ओजी कुछ लेट्स टेक इट फॉरगेट। शी गिव अ हार्ट बट टायर ब्रेक इट। शी वांना बी अ नेकेड, या बेबी लिक इट। बाबा बच्चे से बीकी नहीं मंगती सीखी, आई एम सो फ्रीकी। वो मेरे पीछे लगी, वो सोचती कि मैं बाबा की सगी, और वो मेरे साथ जगी। उठ के सीधा घर भागी, बोले बाबा बहुत हुआ टाइम, I'm fine, it's not your mind. आवाज मेरे रैम स्टेज पे चलता तो मेरे शू करते शाइन। बच्चन मध्ये मी हिथून जाईन,